ಪರೋವರ ಪರಂಪರ ಪುತ್ರ ಪೌತ್ರಂ ಅನುಭವತಿ. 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 ಪರೋವರ ಪರಂಪರ ಪುತ್ರ ಪೌತ್ರಂ ದ್ವಿತೀಯ ಏಕವಚನ ಅವರ ಅನುಭವತಿ ಕ್ರಿಯಾಪದ ಪರಾಂಶ್ಚ ಅವರಾಂಶ್ಚ ಅನುಭವತಿ ಇದು ಪರೋವರೀಣ. ಖಾ ಪ್ರತ್ಯೋಗ ಇನ್ ತೀನೋ ಶಬ್ದವಂಶ ಅನುಭವತಿ ಅರ್ಥಮೇ ಖಾ ಪ್ರತ್ಯೋಗ ದ್ವಿತೀಯ ಸಮರ್ಸ ಬಂತು. ಸೇ ಪರಾಂಶ್ಚ ಅವರಾಂಶ್ಚ ಪರೋರ್ ಅವರ್ ಸಬ್ಕಾ ಜೊ ಅನುಭವ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಉಸ್ ವ್ಯಕ್ತಿಗೂ ಕಹೆಂಗೆ ಪರೋವರೀಣ. ಯಾ ಭೃವಾಕ್ಯ ಹೈ ಪರೋವರೀಣ ಮೇ ಪರೋರ್ ಅವರ ಥಾ ಅವರ ಕೆ ಅಕಾರ ಕೋ ಉತ್ವ ಹೋಗ್ಯ ಅವರಸ್ಯ ಉತ್ವಂ ನಿಪಾತ್ಯತಿ ಆ ಕೋಗೆ ಉ ಅಪರ ಕೆ ಅಕಾರ ಕೆ ಸದ್ಗುಣ ಹೋಗ್ಯ ಪರೋ ವರ ಖಾ ಕೈನ ಆದೇಶ ದೇವಕರು ಬನ ಪರಾಂಶ್ಚ ಪರತರಾಂಶ್ಚ ಅನುಭವತಿ ಇದು ಪರಂಪರೀಣ. ಪರ್ ಔರ್ ಪರತರ್ ಸಬ್ಗ ಅನುಭವ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಉಸ್ಗೋ ಪರಂಪರೀಣ ಕಹ ಜಾಯೇಗಾ. ತಬ್ ರೋವಾ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಪ್ರಕೃತಿ ಪರಂಪರ ಭಾವ ನಿಪಾತ್ಯತೆ ಪರ ಔರ್ ಪರತರ ಎ ಪ್ರಕೃತಿ ಇದೆ ನಾ ಪರಾಂಶ್ಚ ಪರತರಾಂಶ್ಚ ಪರ ಸು ಅನೇ ಪರ ಶಸ್ ಪರತರ ಶಸ್ತ ಶಸ್ ಲುಕ್ ಹೋಗ್ಯ ಪರ ಪರತರ ಥಾ ಪ್ರಕೃತಿ ಉಸ್ಕೋ ಪರಂಪರ ಆದೇಶ ಹೋಗ್ಯ ಪರ ಪರತರ ಕೋ ಪರಂಪರ ಆದೇಶ ಕರ್ ದಿಯ ಗಯಾ. ಬಾಕಿ ಖ ಹೈ ಇನ ಅಕಾರ ಲೋ ಪರಂಪರೀಣ ಬನ್ ಜಾಯ ಪುತ್ರ ಪೌತ್ರಾನ್ ಅನುಭವತಿ ಇದು ಪುತ್ರ ಪೌತ್ರೀಣ. ಯಾ ಕೋಯ್ ನಿಪಾತನಕಾರಿ ನೀ ಹೈ ಪುತ್ರ ಔರ್ ಪೌತ್ರ ಇನ್ ಸಬ್ ಕಾ ಅನುಭವ ಕರ್ನೆ ವಾಲಾ ಪುತ್ರ ಪೌತ್ರೀಣ. ಪರದಾದಾ ದಾದಾ ಪರದಾದಾ ಇನ್ ಸಬ್ ಕೋ ಲಿಯಾ ಜಾಯೇಗಾ. ಪರಂಪರಾ ಶಬ್ದ ಅಸ್ತು ಫಿರ್ ಪರಂಪರಾ ಕೈಸೆ ಬಂತಾ ಹೈ ಅವ್ಯುತ್ಪನ್ನಂ ಶಬ್ದಾಂತರಂ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ ಪರಂಪರಾ ಶಬ್ದ ರೂಢ ಹೈ ಸ್ತ್ರೀಲಿಂಗ ಮೇ ಹೈ ವಾಲಕಿ ಶಬ್ದ ಹೈ ಉಸಿ ಕೋಯ್ ವ್ಯುತ್ಪತ್ತಿ ನಹೀ ಹೈ ತಸ್ಮಾದೇವ ಸ್ವಾರ್ಥೆ ಶೈ ಉಸ ಸ್ವಾರ್ಥ ಮೇ ಶೈ ಕರ್ನೆ ಪರ ಪಾರಂಪರ್ಯಂ ರೂಪ ಬನೇಗಾ. ಪ್ರಿಯ ಜೊ ಲೋಕ ಪ್ರಯೋಗ ಕರೆ ಪರೋವರ್ಯವದ್ದಿತಿ ಪರೋವರ ಕಾ ಪರೋವರ್ಯವತ್ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ತೆ ಹೈ ಲೋಕ ಮತ್ತು ಕರ್ಕೆ ಓ ಕೈಸೆ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ರೇ ಹೈ ಕದೆ ಅಸಾಧುರೇವ ಅಸಾಧು ಪ್ರಯೋಗ ವ್ಯಾಕರಣ ಸಹ ಬನೇಗಾ ನೀ ಅವ್ರ ಶಿಷ್ಟ ಪ್ರಯುಕ್ತಿ ಭೀ ನೀ ಖಾ ಪ್ರತ್ಯ ಸಂಯೋಗ ನೈವ ಪರೋವರೈತಿ ನಿಪಾತನಾತ್ ಖಾ ಪ್ರತ್ಯಯ ಸಂಯೋಗ ಮೇ ಹಿ ಅವರ ಕೆ ಅಕಾರ ಕೋಕಾರ ಹೋತಾ ಹೈ ಖಾ ಪ್ರತ್ಯಯ ಸೇ ಭಿನ್ ಪ್ರತ್ಯಯ ಆ ಜಾಯ ವಾ ನಹೀ ಹೋತಾ ಹೈ ಇಸ ಪರೋವರ ವರ್ಯವತ್ ಯೇ ನಹೀ ಬನೇಗಾ. ಉನ್ಹೊನ್ನೆ ಕ್ಯಾ ಕರ್ ದಿಯಾ ಪಹಲೆ ಶೈ ಕರ್ ದಿಯಾ ಪರಾವರ ಶಬ್ದ ಸೇ ಪರಾವರ ಶಬ್ದ ಸೇ ಭಾವ ಮೇ ಅಥವಾ ಸ್ವಾರ್ಥ ಮೇ ಶೈ ಕಿಯಾ ಔರ್ ಅವರಸ್ಯ ಜೋ ಅಕಾರ ಥಾ ಅವರ ಕಾ ಉಸ್ಕೋ ಉಕಾರ ಭೀ ಕರ್ ಲಿಯಾ ಶೈ ಕಾ ಯೋಗ ಮೇ ಫಿರ್ ಮತುಬ್ ಕರ್ ದಿಯೇ ಯಾ ಉನ್ಕಾ ಕರ್ನಾ ಬಿಲ್ಕುಲ್ ಠೀಕ್ ನೀ ಹೈ ಔರ್ ಪರೋವರ್ಯವಧ ರೂಪ ಬನಾತೆ ಹೈ ವಾ ಬಿಲ್ಕುಲ್ ಗಲತ್ ಹೈ ಉಚಿತ್ ನೀ ಶೇ ಕಾ ಯೋಗ ಮೇ ಉತ್ವ ನೀ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಖಾ ಕ ಸಂಯೋಗ ಶಿಷ್ಟ ಹಿ ಉತ್ವ ಸಂಯೋಗ ಶಿಷ್ಟಾನಾಂ ಸವಾ ಪ್ರವೃತ್ತಿ ಸವಾ ನಿವೃತ್ತಿ ನ್ಯಾಯ ಹೈ ಯೇ ಕಹ ಅವಾರ ಪಾರಾತ್ಯಂತಾನುಕಾಮಂ ಗಾಮಿ ಅವಾರ ಪಾರ ಅತ್ಯಂತಾನುಕಾಮಂ ಗಾಮಿ ಅವಾರ ಪಾರ ಅತ್ಯಂತಾನುಕಾಮಂ ದ್ವಿತೀಯ ಏಕವಚನ ಗಾಮಿ ಪ್ರಥಮಕ ಏಕವಚನ ಅವಾರ ಪಾರಂ ಗಾಮಿ ಇದು ಅವಾರ ಪಾರೀಣ. ಅವಾರ ಪಾರ್ ಮೇ ಜಾನೆಕ್ಕೆ ಸ್ವಭಾವ ವಲ ಗಂತುಂ ಶೀಲಂ ಅಸ್ಯ ಹಣ ತಚ್ಚೀಲರ್ಥ ಮೇ ತದ್ಧರ್ಮ ತತ್ ಸಾಧುಕಾರಿಷು ನೀನು ಪ್ರತ್ಯಯ ಹೋತಾ ಹೈ ತೋ ಗಾಮಿ ಬಂತಾ ಹೈ ಗಮ್ ಧಾತು ಸೇ ಅಥ ಅವಶ್ಯಕ ಕರ್ತೇ ಭೀ ಕರ್ ಸಕ್ತೆ ಹೋ ಜಾಗ ನೀನಿ ಪ್ರತ್ಯಯ ಅಥ ಬಹುಳಂ ಆಭೀಕ್ಷ್ಣೆ ಆಭೀಕ್ಷ್ಣ ಅರ್ಥ ಮೇ ಭೀ ಹೋ ಜಾಗ ಬಾಳಕಾತ್ ನೀನಿ ಪ್ರತ್ಯಯ ಗಾಮಿ ಬಂತಾ ಹೈ ಗಮನ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಸ್ವಭಾವ ಅವಾರ ಪಾರ್ ಕೋ ಜಾನ್ನೆ ಕೆ ಸ್ವಭಾವ ವಾಲ ಯಾ ಅವಶ್ಯ ಅವರ್ ಅವಾರ ಪಾರ್ ಕೋ ಜಾನ್ನೆ ವಾಲ ಯಾ ಬಹುಶಃ ಜಾನ್ನೆ ವಾಲ ಇಸ್ ಅರ್ಥ ಮೇ ಬಂತಾ ಹೈ ಅವಾರ ಪಾರೀಣ. ಲೇನ್ ಯೇ ಜೊ ಹೈ ಅವಾರ ಪಾರ ಶಬ್ದ ವಿಗೃಹಿತ ಸೇ ಭೀ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಔರ್ ವಿಪರೀತ ಸೇ ಭೀ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ. ಇಸ್ಲೇ ಅವಾರೀಣ ಪಾರೀಣ ಪಾರಾವಾರೀಣ
विपरीत है पारावारिणा, विकृत हो गया अवारिणा पारिणा, विपरीत कर दो परावर हो जाएगा, उल्टा रखेंगे तो और परावरिणा भी बन गया। अत्यंतम गामीति अत्यंतीन, अत्यंत अर्थ वृषवाची, बड़े बड़ी जल्दबाजी में बड़े हड़बड़ करके बड़े तेजी से काम करने वाला, जानने वाला, समझने वाला इत्यादि, भृशम गंता इत्यर्थ। अनुकामम गामी अनुकामीन यथेष्ठं गंता इत्यर्थ, यथेष्ठ गमन करने वाला, कम धातु का अर्थ जानना समझना सब में लिया जाता है। समाम समाम विजायते, समाम समाम विजायते, समाम समाम विजायते, ये वास्तव में येलो फोरक का है। समायाम समायाम विजायते, समायाम येलो पोन से समाम हो गया, समायाम था येलो कर दिया, समा और आम बच गया, समा और आम बचेगा, अकस्मण दीर्घ समाम हो जाएगा। सप्तमी का द्विवचन दो बार कह दिया, मैंने वर्ष प्रतिवर्ष जो बच्चा बछड़ी और बछड़े को जन्म देने वाली गाय आदि जो प्रतिवर्ष बच्चा दे, ऐसी औरत भी होती है हर वर्ष एक बच्चा पैदा कर देती है, पहले ऐसे हुआ करता था, आजकल दो साल चार साल पाँच पाँच साल के फर्क में करते हैं, हिम्मत ही नहीं आदमी को दूसरा जल्दी पैदा करने को, नवरत में दम है, औरत भी कमज़ोर होती आजकल। यलोपो अवशिष्ट विभक्तिर अलुक्च, यकार मात्र का लोप करना और अविशिष्ट अवशिष्ट जो विभक्त्यंश है आम बचता है जो सप्तमी का, उसको लुक नहीं करना। ये समा शब्द है संवत्सर स्त्रीलिंग में, याड़ाप याठ होगा है कि नहीं, और वहाँ गेराम नद्याम निभ्य आम हो गया है, याम बचता है वहाँ पर, तो समा याम ये रूप था, ये लोग कर दिया, अवशिष्ट विभक्ति का भी लुक नहीं किया, अकस्मण करके बना लिया। पूर्व पदे निपात्यते, पूर्व पदे मैंने पूर्व पद से एलोप वचन अभी निपात्य थे, वार्तिक है केवल पूर्व पद को लागू जो हो रहा था उत्तर पद भी दोनों में ही लागू कर दिया। यहाँ सूत्रकार में समाम समीना गौ, समाम समाम था, समाम समाम ख तो विभक्ति अब तो लुक होना चाहिए, समा समा ख कि समांगी समांगी लिखोगे आप, समा गी समा गी ख प्रत्यय गिंगी लुक हो जाएगा, समा समा ख समा समीन होना चाहिए, समाम समीना कैसे हो गया, तब उन्होंने कहा पूर्व पद निपात्य, पूर्व पद में विभक्ति का अलुक मान अलोप मात्र होगा, पूरा का लोप नहीं होगा, ये निपातन से होगा। जब पूर्व पद में समाम रह गया और अगले में समा रहा खाया इन आदेश आलोप हो गया, समाम समीना स्त्रीलिंग में प्रकृत पुनः टाप कहने वो गौ, समाम समीना सा यैव प्रतिवर्षम प्रसूयते इत्यमरः, समाम समीना उसका नाम है जो प्रतिवर्ष जन्म देवे। ख प्रत्यानुत्पत्तो यलोपो वा वक्तव्यः, ख प्रत्यानुत्पत्तो यलोपो वा वक्तव्यः, ख प्रत्यय जब उत्पन्न नहीं होता है वहाँ पर यलोप विकल्प से होता है। समाम समाम विजायते प्रत्यय नहीं किया, वाक्य प्रयोग कर रहे हैं, एक बार लोप हो गई यलोप वा वक्तव्य, अब नहीं हुआ लोप तब समायाम समायाम विजायते ये प्रयोग होगा। अद्यश्वीनावष्टब्धे, अद्यश्वीनावष्टब्धे, अद्यश्वीन प्रथम एक वचनांत, अवष्टब्धे सप्तमी का एक वचन, समग्र वाक्य दिखा रहे अद्यश्वो वा विजायते इति अद्यश्वीना वड़वा, आज कल में ये घोड़ी जो है जन्म देने वाली है, ऐसे घोड़ी जो एक दो दिन में ही जन्म देने वाली घोड़ी उसको कहेंगे हम अद्यश्वीना, ना आसन्न प्रसव ने कभी भी प्रसव हो सकता है, ऐसे स्थिति वाली घोड़ी को कहते हैं अद्यश्वीना। अद्यश्वीना अद्यश्वस रहता है ना,
अद्य श्वस खा प्रत्यय हो गया, टी लोप हो गया, श्वस का लिप हो लोप हो गया, खा कई खा को इन आदेश हो लोप मिला दो, अद्यश्विना स्त्रीषटाप अद्यश्विना। केचित विजायते इति नान वर्तियंत, केचित कुछ लोग जो है विजायते प्रसव वाला गर्भ विमोचन अर्थ वाला विजायते, विजायते यहाँ पर क्या है गर्भ का विमोचन में रूढ़ है तो उसकी अनुवृत्ति नहीं करेंगे, इसे अद्यश्विनम मरणम भी प्रयोग हो जाता है, आसन्न मरणम इत्यर्थ, आज अकल कभी भी मर सकता है वो स्थिति है, यह अर्थ हो जाएगा इसका। अतः सूत्र में जो टाप है टाबंध दिखाया अद्यश्विना है ना, टाबन जो दिखाया है वो रूढ़ नहीं समझ रहा कि नपुसल में भी प्रयोग हो रहा है अद्यश्विनम मरणम आसन्नम इत्यर्थ। आगवीनः आगवीनः प्रथम एक वचनांत आंग पूर्वाद गोह कर्म करे खा प्रत्यो निपात्यते, आंग उपसर्ग पूर्वक गो इस प्रातिपदिक से कर्म कर अर्थ में खा प्रत्यय निपात से होता है। कर्म कर अर्थ में का मतलब क्या, नौकर अर्थ में, नौकर कैसे बनेगा गौ से, क्या मतलब नौकर का, कहते इस गौ का प्रत्यर्पण पर्यंत गो हो प्रत्यर्पण में यह कर्म करो थी स आगवीना, किसी से गौ कर्जा ले लिया, गौ कर्जा ले लिया है, गौ के लिए खरीदया तो गौ खरीदने के लिए पैसा ले लिया मान लो, और अब पैसा लौटा नहीं पा रहा है, जिसने दिया उसने गाय से कर जब तक तो नहीं दे पाएगा तब तो हमारे यहाँ नौकरी करी, तनख्वाह तय इतना रोज कटते जाएगा तनख्वाह, जिस दिन पैसा पूरा हो गया उस दिन जाओ घर नौकरी से छुट्टी, वो कर्जे के बदले में नौकरी करना, जिस दिन खत्म हुआ प्रत्यर्पण हो गया या तो गौ को प्रत्यर्पण कर दो वापस लौटा दे, तो मुझे पैसा लिया गौ खरीद के लिया गौ मुझे दे दे तेरा कर्जा माफ, नहीं तो उसके पैसा के लिए हमारे पास काम कर नौकरी कर, 100 रुपया 200 पहले जमाने में ऐसा होता था, आजकल तो भाई मजदूर भी कम से कम 500 रुपये लेता है, 500 रुपया प्रतिदिन कटेगा, 50,000 रुपया लिया है तो कितना महीना लगेगा, बढ़िया गाय तो 50,000 लेते हैं, 40,000 50,000 बढ़िया गाय मजबूत हो 20 लीटर 30 लीटर दूध देवे उससे भी तो कमाएगा ना, लेकिन कमा रहा इतना और देने को तैयार नहीं ईमानदारी से, तब उसको पकड़ लिया काम करो हमारे यहाँ, फिर करते थे पहले लोग, उस स्थिति में कहा जाता है उस व्यक्ति को जो गौ को प्रत्यर्पण के पर्यंत का कर्म को करता है उस व्यक्ति को उस कर्मकर को कहेंगे आगवीनः, निपातन सब कार्य हो गया, आसुर गो शब्द है ख प्रत्यय खगवीन आदेश गो कवादेश आगवीन रूप अनुग्वलम गामी अनुग्वलम गामी अनुगु यह अविभक्तिक निर्देश सूत्र में अलम अव्यय गामी प्रथमा के क्वेश्चन है अनुगु, अनुगु का मतलब क्या, वह व्यक्ति जो गौ का पीछे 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 चलता है गोहो पश्चात पर्यंतम गच्छति, गौ का पीछे पीछे जहाँ तक हो जाएगी वहाँ तक जाना पर्यंतम अलम अर्थ के लिए, ऐसा व्यक्ति को कहेंगे अनुगु, शब्द से क्या हो गया खा प्रत्यय, अनुगवीन गोपाल गु को गुण और गुणा अवादेश अनुगवीन गोपाल अनुगो इस क्रिया का विशेषणवाद शब्द से द्वितीय समर्थ भक्ति ऐसे माना गया, इसीलिए तो कुछ लोग कृद्योग में षष्ठी मान करके व्यवस्था देते हैं। अलम गामी इस अर्थ में अलम शब्द के विवरण है वृत्ति में पर्याप्तम, गच्छति जनुगवीनो गोपालः अध्वनो यत् खौ अध्वनो यत् खौ अध्वना पंचम के एक वचन यत् खौ प्रथमा का द्विवचन अध्वानम अलम गच्छति अलम गामी दोनों की अनुवृत्ति कर लो यहाँ अध्वानम अलम गच्छति इति अध्वन्यः अध्वनीनः अध्वन्यः अध्वनीनः यहाँ टीका लोप क्यों नहीं हुआ अध्वन का ये च भाव कर्मणो हो और आत्माध्वानौ
खे, यकार आदि के पढ़ते हुए ये जबाव कर्म नौ, ख के पढ़ते हुए आत्मादनव खे, इन सूत्रों के द्वारा ये सूत्राभ्याम प्रकृति भाव, प्रकृति भाव हो गए, सिटी लोप नहीं हुआ। अभ्यमित्राच्छ च, अभ्यमित्राच्छ च, अभ्यमित्रात् पंचमी के एक वचन, छ प्रथमा के एक वचन, च अभ्य, चात यथ खो, चात यथ भी होगा ख भी होगा, छ यथ ख तीन रूप बनेंगे। अभ्यमित्रियः, अभ्यमित्रियः, अभ्यमित्रिणः, अमित्राभिमुखम सुष्ठु गच्छति इत्यर्थ, अमित्र के अभिमुख, अमित्र है वा अभि अमित्र, इसे अमित्र के अभिमुख सुष्ठु गच्छति, बड़े ही ढंग से चाहता है ये अपना अमित्र, मैंने अपने शत्रु, शत्रु के समक्ष भी बड़े हिम्मत से ढंग से पेश होता है, उसको कहेंगे अभ्यमित्रिणः। यह अर्थ इन्होंने कहा चले आलमगामी आ रहा था, यहाँ भी गच्छति अर्थ वही है, वो आलम के जब सुष्ठु व्याख्या कर देंगे उसको, सुष्ठु गच्छति, गोष्ठात खाई भूतपूर्वे, गोष्ठात खाई भूतपूर्वे, गोष्ठात पंचमी का एक वचन, खाई प्रथमा का एक वचन, भूतपूर्व सप्तमी का एक वचन, और यह भूतपूर्व प्रकृति का विशेषण है, प्रत्यार्थ नहीं है, प्रत्यार्थ वही रहेगा, इसे भूतपूर्वार्थ वृत्तिर गोष्ठ शब्दात स्वार्थ खास यात, स्वार्थ में करने को कहा वृत्तिकार ने, अलमगामी में नहीं, स्वार्थ में करने को कहा, गोष्ठो भूतपूर्व इति गोष्ठीनो देश, पहले इस जगह पर गोष्ठ बना हुआ था, आओ उजड़ गया है, टूट फाट गया है, और गवे भी नहीं उसके अंदर, गोष्ठ माने गौशाला, गवों के रहने का स्थान गोष्ठ, वह कैसा गोष्ठ है, लेकिन भूतपूर्व गोष्ठ है वहाँ, देखने में तो दिख रहा है, टूटा फूटा दिखाई दे रहा है, झोंपड़ी टाइप जिसके छप्पर ऊपर टूट फाट गया या उखड़ गया है ही नहीं, केवल दीवार दीवार दिख रहे हैं, तो कहेंगे गोष्ठ भूतपूर्व गोष्ठ है ये, भूतपूर्व गोष्ठ खाने के लिए एक पद प्रयोग हो जाएगा, गोष्ठ सबसे खई हो गया, खई होने से वृद्धि होती है, तो गोष्ठीनो देश, गोष्ठो भूतपूर्व इति गोष्ठीनो देश, आदि वृद्धि हो गया, गोष्ठ शब्द के ओकार का ओकार हो गया, खा को इन आदेश अष्ठा के आकार लोप मिला दिया, गोष्ठीनो देश, अश्वस्यैकाह गमः, अश्वस्यैकाह गमः, अश्वस्य षष्ठी के एक वचन, एकाह गम प्रथमे एक वचनांत, एकाह न गम्यति इति एकाह गमः, एक दिन में जितना दौड़ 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 करके घोड़ा जा सकता है उतने दूरी का नाम एकाह गम, इसके द्वारा दौड़ना अश्वस्य, आश्विनो वध्वार, अश्व के द्वारा एक दिन भर में जो चल सके दौड़ सके ऐसा जो मार्ग विशेष उतना मार्ग दूरी का नाम आश्विन अध्वा, अश्विन कर्त्रा एक है न गंतुम शक्य, अलम क्या शक्यार्थ पर ले अलमगामी गंतुम शक्ति थी आश्विनो अध्वा, शालीन कौपी ने अधृष्टा कार्य यो, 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 शालीन और कौपीन बनता है किन अर्थों में, शालीन अधृष्ट अर्थ में और कौपीन अकार्य अर्थ में, शाला प्रवेशम अर्हती थी शालीनो अधृष्ट, शाला में प्रवेश करने योग्य जो है उसको कहेंगे हम शालीन, यानी शाला प्रवेशम अर्हति अदृष्ट इति, कूपावतरणम अर्हति अकार्यम इति चार्थे, कूप के कुआ में उतरने योग्य है, कूप अवतरणम अर्हति इति कौपीनः,
यहाँ कॉपिन कर रहे हैं, कुआं में उतरने योग्य है, कूप था, आदिवृत्ति कौप, खगुना देश कौपीना, कहीं है ना, यहाँ कहीं की अनुवृत्ति है, आश्विन अभी वहाँ पिछले वृद्धि किया था, कहीं की अनुवृत्ति चल रहा है, कूप पतनम अर्ति यदि कौपीनम पापम, अथवा कूप पतन, कूप नाम का एक नरक, कूप नाम का एक नरक है, उसमें गिरने योग्य कर्म कर रहा है, मैंने पाप कर्म करने वाले का नाम कौपीनम। अर्ध्य को क्या है वहाँ अलग अर्थ लेना पड़ेगा ना। तत्साधनत्वात् तद्वत् गोप्यत्वात्वा पुरुषलिंगम अभी, अथवा तत्साधनत्वात् पाप का साधन होने से, जन्नेन्द्रिय क्या है पाप का साधन है, अपनी पत्नी को छोड़कर दूसरे संबंध करने की इच्छा करता है, मानस रूप से संबंध बिगड़ डालता है, गड़बड़ सड़बड़ करता है, से पाप का साधन है ना इंद्रिय, इस इंद्रिय का नाम कौपीन है, एक ये भी अर्थ है। अथवा तद गो तद्वत गोप्यत्वा, जैसे लोग पाप को छिपाते हैं वैसे जनेन्द्र भी छिपाने योग्य है, इसलिए उस इंद्रिय का नाम कौपीन है। पुरुषलिंगम अपि कौपीनम, तत्संबंधात तद आच्छादनम अपि, लेकिन उसके संबंध से उसको ढकने वाला कपड़े का भी नाम कौपीन हो गया, ये कौपीन वहाँ ले जाएंगे, अब कौपीन बनता खल भाग्यवंत, आच्छादन रूपा जो कौपीन शब्द है, इंद्रिय का नाम भी कौपीन, उसको ढकने वाले कपड़े का टुकड़े का नाम भी कौपीन, और कपड़े का टुकड़ा का नाम जो कौपीन पड़ा उसको उन्होंने श्लोक में प्रयोग कर दिया, कौपीन बनता खल भाग्यवंत तदाच्छादन अपी थी। यहाँ तक की टीका देखिए, परोवरिण इति परे च अवरे चित परावरे तान अनुभवति इत्यर्थ, अवर शब्द से आदिराकार से खा प्रति संयोगेन उत्तम निपात्यते इत्यर्थ, इसे विग्रहवाक्य में जो उत्तम है नहीं रहता है, परांश्च अवरांश्च विग्रहवाक्य में खा जाता है, बाद में उत्थ होगा गुण हो गया रूप बना। इसी प्रकार से अवरस्येति इतने बोल रहे हैं तत्पंदिन कर आदृति शेष उत्तरी कृति आदगुण केचित ओत्वम परशब्द से निपात्य थे, कुछ लोग ओत्व परशब्द का निपातन कर देते हैं, तस्मात् प्रशतः एंग पदांत इति पूर्वपादेश पक्षांतरम आहु, ओत्व कर दो पर के आकार को ओ कर दो परो, अवर के आकार कहाँ जाएगा एंग पदांत से पूर्व पे का देश हो जाएगा परोवर बन जाएगा, ऐसा भी अन्य लोग कहते हैं। अवार पारा सीधे आगे चले गए, घमेरिनी आंगिनिच इति बहुलवचनात् केवलादपि निनि, बहुलवचन से भी कर सकते हो, इसलिए केवल से भी किया जा सकता है, बिना अंग का भी गम धातु से कर सकते हैं, आंग पूर्वक भी कर सकते हैं। भविष्य गम्य इति भविष्य काल था, भविष्य काल में होने का, ऊपर वाले कह रहे हैं गामी इत्यस्य अवश्यम गमिष्यन् इत्यर्थः, अवश्य जाता हुआ, कैसे आवश्यकाधमरणयोर् निनि इति निनि प्रत्यय, और अथवा भविष्यगम्य इति भविष्यत्कालता, बौलम आविष्ट इति वा निनि, उन्होंने बौलकात का विवरण कर दिया है। अवार पारम इति अकेनोर् भविष्यदाधमरणयोः इति षष्ठी प्रतिषेध, इसे अवार पारम बोला जाएगा। द्वितीय केचित् गत्यर्थ कर्मणि इति सूत्र है द्वितीय ग्रहणम अपवाद विषय विधानार्थम तेन कृद्योग सृष्टि न भवति, कृद्योग सृष्टि नहीं हुई ऐसे सिद्धांत मानते ग्रामम गंता इसके समान इतिवद इति व्याचक्य हो, यानी ऐसा उन लोगों का कहना केचित् का मत तद असत, क्यों अकेनो इति प्रतिषेध है षष्ठी प्रसंग से भावात्, अकेनो और भविष्य आगत मन से षष्ठी का प्रतिषेध हो ही गया तो षष्ठी का प्रसंग ही नहीं रह गया, फिर कृद्योग सृष्टि न भवती कहने क्या जरूरत थी। अवारिण इत्यादि विघ्रीताद विपरीताद पिशते पूर्व में विचार हो चुका है, वह वार्ते को याद दिला रहे हैं। अत्यंतमिति क्रिया विशेषण अनुकाममिति कामम ने इच्छा तस्य सदृशमिति अनुकामम, अपनी इच्छा के अनुकूल सदृश का मतलब क्या कामानुरूपम इत्यर्थ, काम के अनुरूप इच्छा के अनुरूप हो रहा है। अभ्ययम विभक्ति यथार्थ अव्यय भाव समास हुआ, समान समान विपूर्व जनिर गर्भ विमोचने वर्तते, वी उपसर्पूरक जन धातु गर्भ विमोचन में है, विजायते
जी जय धातु नहीं समझ लेना है, पर जन धातु है, जन को जा जी क्या वो ज्या जन और चा ज्यादात और जन जातु को ज्यादेश हो जाता है, इसे जायते बना है। अतो न कर्मणि द्वितीय धातर्थ अनुपसंगारात अकर्मक, धातर्थ से में अंधे उपसमार हो गया इसलिए अकर्मक धातु माना जाता है विजायते। गर्भम विमुंचति ये अर्थ है। अतो न कर्मणि में द्वितीय गर्भ विमोचनेन कृष्णाया समाय अव्यापनाद अत्यंत संयोग लक्षणा द्वितीयापि न भवति। लेकिन गर्भ विमोचन के द्वारा संपूर्ण वर्ष को व्याप्त नहीं किया जाता है, इसे अत्यंत संयोग इच्छा सूत्र के द्वारा भी द्वितीय विभक्ति नहीं होगी, किंतु सप्तमी एव इसलिए सप्तमी हो गई। तत्र सप्तम्यन्तस्य समयामित्यस्य नित्यविप्सयो इति द्विर्वचने, द्विर्वचन करने के बाद समयाम समयामिति भवितव्यम, ये होना चाहिए प्रयोग। समाम समाम कैसे बोल दिया पाणिनि। तत्र पदद्वयमपि यकारलोप सहितम निर्दिश्यते समाम समाम, ऐसे उच्चारण किए पाणिनि जी ने, अर्थ उसका इसलिए है समयम समयम इत्यर्थ। एवं च समयम समयम विजायत इत्यर्थे सप्तम्यंत द्वय समुदायात विजायते इत्यर्थ में ख स्याद इति फलितम। ननु सप्तम्यंत द्वय समुदायात ख प्रत्युत्पत्तौ तदंतस्य समुदायस्य प्रातिपदिकत्वात् तद अवयवयोः सप्तमी और लुकी समासमीन इति स्यात्, ये बनना चाहिए। इसे तो समाम समीन इति तत्राह यलोप इत्यादि पूर्वपदे विभक्त तस्य यकार से लोप, जब पूर्वपद में है विभक्त होकर के उसी अवस्था में उसके यकार का लोप होगा। अवशिष्ट से विभक्तेंश से अलुक चरिपात थे, और अवशिष्ट जो सप्तमी का आम बचा हुआ है या आठ के साथ आम कर रहे हैं ना, याम बना हुआ था ये लोग कर दिया तो आम बच गया, वो आम का जो वैसे का वैसे रहे अलुप कर दिया गया है। भाष्य तो ये लोप निपातनाज अवशिष्ट विभक्तेंश से न लुक इतना ही कहा गया इत्युक्तम। फिर भी उन्होंने समाम समाम इति निर्देशात उत्तर पदे भी यकार लोप अवशिष्ट विभक्तेंश से अलुक च स्यात् इत्यतः पूर्व पदे निपात्य थे, पूर्व पद से ये लोप वचनम इस वार्तिक आशय है। उत्तर पद में समाम समाम था, समायाम था ना, समायाम था, रहा कैसे हो गया खा को इन आदेश, इन आश्वर के बाद में समायाम में समा और घी लुक हो जाएगा, यहाँ का घी को आपने लुक नहीं किया ना, ये भक्ति लुक नहीं करना है बोल दिया, चलिए यह मात्र लोप करके बाकी पूर्व पद में, लेकिन उत्तर पद में तो घी लुक हो गया, प्रकृति का बच गया समा, और खा को इन आदेश आ का लोप समीन बन जाएगा, समाम समीन बन जाएगा। इसलिए यह विभाष्य कदाचित ख प्रत्यनुत्पत्ति उस पर बोल रहे हैं पदद्वयपि शेष, यह विभाष्य कदाचित ख प्रत्याभाव सती समयाम समय विजाति थी वाक्य दशायाम सप्तमी द्वये यकार लोपो वा वक्तव्यर्थ तथा पदद्वय भी निपातनादेव यकार लोप सिद्ध सूत्रे उभयत्रापि तथा उच्चारणात्, सूत्र में भी वैसे ही करके उच्चारण किया पाणिनि ने, यह मालूम होता है। विकल्प एव तु यलोपस्य वाक्य दशायां वाचनिक बोध्यम, इसे उस यलोप जो प्राप्त था पहले से ही हुआ है वाक्य दशा में, केवल यलोप मात्र का विकल्प विधान करना है। एतत् सर्वम भाष्य स्पष्टम, नीचे यहाँ तक के बारे में इतने संक्षेप में कह दे रहे हैं। समाम समाम यलोपति समायाम इत्यत्र यकार लोप इत्यर्थ, पूर्व पदे निपाते थे अन्यथा तदिते उत्पन्ने यथा उत्तर पदे सुपोलुक भवति सुपोजात प्राप्ति तथा पूर्व पदे पिश्यात इति भाव, दोनों जगह लोक हो जाता समांगी समांगी दोनों की लुक हो जाता सुपोजात प्रातिपदिक से, वह न हो इसलिए निपातन से उसको रोक दिया। समाम समीन वीपसायाम दीर्वचनम सुबंध समुदाय प्रकृति, सुबंध समुदाय प्रकृति है विचायते इत्येतद् व्याचष्टे प्रसूयते इति वीपूर्वको जनीर गर्विमोचने वर्तते इति भाव, गर्विमोचने कृष्णाया समया व्याप्त भावाद अत्यंत संयोगे च इति द्वितीय न भवति इति आशेना समयम इत्यादि। अत्यंत संयोगे च ये सूत्र है, इसे द्वितीय नहीं होती, अजय सप्तमी कर दिया। ख प्रत्यानुत्पत्ताविति पदद्वयपीति शेष वार्तिकेन समाम समामिति सौत्र प्रयोगस्तु उपन्न इति भाव, वार्तिक के माध्यम से सिद्ध हो गया पाणिनि का जो प्रयोग है वो गलत नहीं है। अध्यश्विना अविभक्ति को निर्देशो न तो स्त्रीलिंग निर्देशो या अविभक्ति निर्देश है, स्त्रीलिंग निर्देश नहीं समझना,
क्योंकि वहाँ पुल्लिंग में भी प्रयोग हो रहा है, नपुंसकलिंग में भी प्रयोग होता है। अध्यश्विनो गो समूह पुल्लिंग में, अध्यश्विनम वर्णम, अध्यश्विनम गोमंडलम या नपुंसकलिंग इत्यादि इष्टत्वात्। अध्यशो व्युत्पत्ति निपातनाद वार्थे समासो यमित भाव, वार्थ में ही विकल्प अर्थ में ही समास, आज या कल कभी भी हो सकता है, इस अर्थ में समास है। अवाच्य आलम्बना इति सूत्रेण आविदूर्य स्तंभे है शब्द विधानाद अवष्टब्द शब्द आसन्न पर, यह अवष्टब्द के लिए करें। अवसर पूर्वक आलम्बनाद्य अर्थों में जो है स्तंभ धातु के सकार को मूर्धनि सकार हो जाता है, अवष्टब्द बन जाता है, स्तंभ धातु है अवष्टब्द, खता प्रत्यय प्रत्यय लोप हो गया है, अनुनासिक का म जो हुआ था अनुसार परसवर्ण और भ को ब हो गया अवष्टब्द। विजायते इति ही वर्तते, उसकी अनुवृत्ति होती है। स च गर्भवोचनार्थ तदाह आसन्न प्रसव इत्यर्थः। आगवीन कर्मकरेति यस्तु प्रातर गांग्रीत्वा गच्छति गोपाल तस्मिन् इत्यर्थः। उस नौकरी में लगा देंगे उसको, गौचराने का काम में लगा दिया, जो काम सवेरे गौ को लेकर के जाया जाता है जंगल में घुमा करके लाया जाता है, उस काम में उसको लगा देते हैं, अन्य काम में भी नहीं लगाएंगे, कि गौ के लिए गौ का कर्जा है ना, गौ सेवा से उसको निपटवाएंगे, अन्य काम से नहीं। गौ शब्द लक्षण या गौ प्रतिदान वर्तते, गौ के प्रतिदान रत्ने हम ग्रहण करेंगे। आगविनीति आंग मर्यादा विद्योह इति अविभावे गोस्त्रीति रस्वीकृत ख प्रत्यय, और गुणा हो गया अब आदेश अनुग्लवम ख इत्यनुवर्तते, ख की अनुवृत्ति है। अनुगु शब्दात अलंगामी इत्यस्मिन् अर्थे ख स्यात्, अर्थ कैसा गो पश्चात, पश्चात अर्थ अविभाव समास है। पर्याप्तमिति क्रिया विशेषणम अलम कर पर्याप्तम कर दिया, अत्र हरदत्त अनुगु इत्यस्य क्रिया विशेषणत्वात् द्वितीयांताद यह प्रत्यय, द्वितीयांश से प्रत्यय होता है। न च अलंगामी इत्यस्य सुपजात निनि प्रत्यांतत्या कृद्योग लक्षण षष्ठी स्यात् इति न च वाच्यम्। सुपजात निनि के निनि प्रत्यय होने से कृद्योग लक्षण षष्ठी होना चाहिए, द्वितीय कैसे, ऐसा नहीं कहना। क्रिया विशेषणात् तत्प्रवृत्त अप्रवृत्त है, क्रिया के विशेषण से उस प्रवृत्ति नहीं होगी। शोभनम पाचक इत्यादो तथा दर्शन इत्याह, जो शोभनम पाचक रूप है विक्रदंत पाचक, उसके योग में शोभनम द्वितीय हो गया कि नहीं हो गया। अत्र के तीसरे कुछ लोगों का कहना है धातु पात्र व्यापार जन फलाश्रितम यत्र तन मुख्यम कर्म, धातु पात व्यापार जन्य जो फल का आश्रय होता है उसको मुख्य कर्म मानते हैं। यत्र तो व्यापार जनित मात्र, व्यापार जन मातृत्व है, वह औपचारिक है या गौण है कर्म तो। तथा तंडुलानाम पाचक इत्यत्र मुख्य कर्म है, अकृत्य लक्षण षष्ठी हो गया, और मृदु पाचक में नहीं हुआ, शोभनम पाच गया नहीं हुआ, ये तो सा न भवती। फल व्यापार हो क्रिया करो भाव व्यवहार सत्यपि फलस्य औपचारिक कर्म पात, क्योंकि फल और व्यापार वह भी दिख रहा है, क्रिया कर्म भाव दिख रहा है, फिर भी वह फल औपचारिक मात्र ही है। तद विशेषणत्वाच मृद्वादिरपि तस्य आशित्य हो, उसी का विशेषण से मृद्वादि में भी वही अर्थ लेते हुए हम वहाँ द्वितीय कर लेते, षष्ठी नहीं होगा। अन्यत्यवम अन्य लोगों का ऐसे कहना है, एवं तरी तुल्य न्याय है ना क्रिया विशेषणात् द्वितीय या आप अप्रवृत्ति सत्, क्रिया का विशेषण से द्वितीय की भी प्रवृत्ति न होना चाहिए, क्यों तस्मात् तदर्रम इति निर्देशात् अनित्याकृद्योग षष्ठी थी क्रिया विशेषणात् सा न स्वीकृत है, क्योंकि पाणिनि ने तदर्रम एक सूत्र बनाए थे, उस सूत्र के अनुसार मालूम होते हैं द्वितीय प्रयोग किया उन्होंने तद में, इस निर्देश से मालूम होता है कृद्योग जो षष्ठी है वो अनित्य है, क्रिया विशेषणात् सा न स्वीकृत है, उसको स्वीकार नहीं किया गया थी। हरदत्ताशय कथंचित वर्णनीय इत्या हुआ, ऐसे लोगों का कहना है। इन वास्तविकता क्या है, वसुतस्तु पश्चादर्थ अविभाव वयम, पश्चादर्थ तो अविभाव है इति निर्विवाद, पश्चादिति च अस्तात्यर्थ निपातितम, वो भी अस्ताति प्रत्येक अर्थ में निपातन किया गया है। तच्च यद्यपि विभक्तित्रय साधारण, विभक्तित्रय में समान है वो तो, तथापि योग्यता बलात् सप्तम व्यर्थवृत्ति, योग्यता के बल पर सप्तमी में लिया गया है यहाँ विशेष तौर पे, अतः तस्य कर्मत्व योगात्
प्रथमांतादेव यह प्रत्यय वक्तुम उचितम, इसलिए उसे कर्मत्व नहीं आ सकता, अतः प्रथमान से यहाँ प्रत्यय हुआ है ऐसे कहना चाहिए। कृद्योग लक्षण षष्ठी शंका अप्य अतः एवं न इति बोध्यम, से कृद्योग लक्षण षष्ठी की शंका ही नहीं हो सकती है। अभ्यमित्रात्, अभ्यमित्र शब्द लक्षण लाभी प्रत्याभिमुखे इत्यवय भाव, यहाँ भी क्रिया विशेषणता द्वितीय समर्थ भक्ति, गोष्ठात् खाएं गावस्तिष्ठन्त्यस्मिनिति गोष्ठा घय अर्थ क विधान इत्यधिकरण एक कारूप क प्रत्यय हुआ। अम्बाम्ब गो भूमि इति सत्पम पूर्वम भूत इति भूतपूर्व सुपा समास है, वहाँ पर भूतपूर्व गोष्ठ ये शर्त में रूप बनता है गोष्ठीनः। अश्वस्य कर्तृषष्ठी निर्देशादेव समर्थ भक्ति, कर्तृषष्ठी पाणि के निर्देश सामर्थ्य से समझेंगे। एका गमयति कर्तिकरणे कृता इति समास, ननु यह गृह वृह निश्चिगमश्चेत्यपम बाधित्वा परिमाणाख्यायम सर्वेभ्येति घय प्राप्नोति अस्ति चत्र परिमाणाख्या, यहाँ पर परिमाण का ही कथन कर रहे हैं, एक दिन में कितना दूर जाता है तो परिमाण हुआ ना। एकाहे न गम्यते इति परिच्छेद अवगमत, अत्राहो अस्मादेव निपातनाद अप दृष्टभ्य, या निपात प्रयोग होने से ज्ञापन होता है अप्रत्य ही यहाँ पर होगा घय नहीं होगा। शालीन गौपो ने इमे ख प्रत्यांतत्व निपात्येते रूढ़ी शब्दाव एतौ कथंचित व्युत्पाद्यौ इति नात्र अवयवार्थे अभिनिवेश कार्य, ख प्रत्यार्थ कह दिया खाई प्रत्यांत होना चाहिए ना, नहीं तो वृद्धि कैसे गोपी ना कूपा के ऊ को शालीन में तो चल जाएगा, शाला प्रवेश अमरती शाला में पहले से वृद्धि ही है, इन कॉपी के लिए तो खई मानना पड़ेगा या उतने अंश में निपातन करना पड़ेगा। शाला प्रवेशमिति अप्रागल्प्याद अन्यत्र गंतुम अशक्त शाला में प्रविष्टुम अर्हति, कूपपत्रमिति यद अकार्यम तत् प्रच्छादनीय त्वात् कूपावतरणम अर्हति इत्यर्थः, जो अकार्य है उसको ढकने के लिए उसको एक ही तरीका है और कोई तरह कुआ में उतर जाए छिप जाए, ऐसे वित्पत्ति है यानी वित्पत्ति का अर्थ उचित नहीं लेना या कूप ना नरक लेना पड़ेगा। अथवा जो दूसरा अर्थ लिया इंद्रिय पर की लेना ठीक है, इंद्रिय पर ले करके उसको ढकने वाले कपड़े तक पहुंचा देना है। तद आच्छादमिति वासक खंडे तीर्थ अन्यत्वाहु यद अकार्य शब्द यह करोति स क्रिया सामान्य वचन तेना लज्जा हेतुत्वेन अदृष्टवित्वात् पुरुषलिंगम कोपि नाम, अकार्य शब्द से लेने यह करोति स क्रिया सामान्य वचन, यह कार्य शब्द क्या है करना रूपी क्रिया सामान्य वाचक ले लो, तेना लज्जा के कारण से अदृष्टवित्ता जिसको दर्शनीय नहीं है वो अतः पुरुषलिंगम का नाम कौपिनम, अस्पृश्यत्वात् तद आच्छादनमिति और अस्पृश्य होने के बाद उसको ढकना भी पड़ता है इति भावः।